कराक्रम और हिमालय के संगम पे आपके ख्वाबों का ताजमहल होगा। पहाड़ी सिलसिलों का हिसार, राहत अफ़ज़ा पानी का शोर, सब्ज़े की बहार, पुरसुकून माहौल। गिलगित से 20 किलोमीटर की दूरी पर वाक़ कुदरती हुस्न का शाहकार नलतर, सड़क, बिजली, स्कूल समेत तमाम बुनियादी सहूलियात से आरास्ता नलतर पीक हाउसिंग सोसाइटी, जहाँ घर बनाना कभी ख्वाब था, अब वहाँ आपका हकीकी घर होगा। गिलगित शहर से सिर्फ चंद किलोमीटर के फासले पर सोलर की सहूलत, माहौल दोस्त इमारती ढांचे, घर बनाना अब ख्वाब नहीं, हकीकत।